Assalamualaikum. वेलकम टू बैक अलीबर्ड ब्लॉग। आई होप आप सब खैरियत से होंगे, खुश रहें, आबाद रहें। तो आज का प्यारा सा व्लॉग स्टार्ट करते हैं। अब जब मैं सो के उठा तकरीबन 12 बजे सो उठा था। आज मैं बारिश थी हो रही, उठा हूँ तो बारिश हो रही थी। मैं कहा यार छोड़ो, बारिश हो रही है, क्या काम हम करना है। सो गए, फिर 12 बजे सो के उठे। तो सो के उठे तो हम शावर लिया एज़ यूजल। शावर तो मैं सुबह था, तो फिर नमाज़ पढ़ के मैं नीचे आ गया, अपने काम में आके बैठ गया। तो अभी करेंगे ब्रेकफास्ट। आज बारिश हो रही है बड़ी ज़बरदस्त। सुबह की कैन सी सुबह की बारिश हो रही है। और बारिश हो और पराठे ना हो पॉसिबल नहीं है। तो शेफ़ मेरा बना रहा है इस टाइम पराठे। और कल का हमारा कुछ सालन था, तो वो खाएंगे पराठों के साथ। तो करेंगे मज़े मज़े मज़े। पराठे भी रेडी हो रहे हैं। शेफ़ बनाता है वल्लू वाले पराठे, बड़े ही ज़बरदस्त टाइप के। तो भी करेंगे नाश्ता। देन वी सी डू वर्क। आई डोंट नो, आई थिंक आज बाहर जाने का तो पॉसिबल नहीं है क्योंकि बारिश सुबह की हो रही है। तो आई डोंट नो बारिश कब तक रहती है। लेट्स सी, अगर बारिश ख़त्म हुई तो बाहर जानते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल आपने मेरी वीडियो करना है सब्सक्राइब, लाइक एंड शेयर, ओके। क्योंकि ये है तो ये सब्सक्राइब करना तो लाजिम है और लाजिम है और लाजिम है। आपको क्या जाएगा, जॉइंट बटन में प्रेस करें और आप बन जाएंगे अली ब्लॉग के सब्सक्राइबर। तो आपको मेरी आने वाली सारी लेटेस्ट वीडियो मिलेंगी जो आप देख के मज़े करेंगे। वीडियोस होंगी मेरी ठंडी ठंडी, जो आप देखेंगे तो आपको लगेगी सर्दी, तो आएगा आपको मज़ा। अभी जाते हैं किचन में, जाके करते हैं ब्रेकफास्ट। और मसला पड़ रहा है कि किचन जाने के लिए बारिश है और बारिश भाग के जाना पड़ेगा, ठीक है। अभी मेरे कपड़े साफ हैं तो गीला भी मसला पड़ जाएगा। ट्राई करते हैं, भागते हैं और भाग के जाते हैं किचन के अंदर ब्रेकफास्ट के लिए, ओके। तो जी हमारा ब्रेकफास्ट हो गया रेडी। रात की दाल थी, और ये हैं पराठे वल्लो वाले। तो आज जाना है बड़ा मज़ा हमें खाने का, अभी खाएंगे तो करेंगे मज़े मज़े। बारिश बेशुमार हो रही है और बारिश की साइड की है, इस साइड सारा पानी आ रहा है तो किचन में आ रहा है। तो देखिए इंशाल्लाह क्या होता है। फर्स्ट आई डिड माई ब्रेकफास्ट, देन आई मीट यू लेटर, ओके। तो गिव ब्रेक। वेलकम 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 बैक बैक बैक। मुझे ना बड़ा फील हो रहा है, सुस्ती, लेजीपन सारा फील मुझे हो रहा है। घर में था, मैं नीचे नहीं गया, मैं काम में और सारा दिन बारिश की वजह से। और अभी बज गए हैं तकरीबन 5:40 बज गए हैं। अभी देखते हैं अपने घर की विंडो से बाहर क्या हो रहा है। बाहर बारिश तकरीबन रुकी हुई है, तकरीबन बारिश रुकी हुई है। आप देखते हैं बड़ा प्यारा क्लाउड्स हैं। बारिश होगी भाई, बारिश होगी। मैंने सुबह का देखा, ठीक है, तो बारिश होगी। बट आई डोंट नो ये श्योर होता है कि नहीं होता, मगर आई थिंक मे बी 50% वी कैन बिलीव एंड 50% झूठा। तो देखिए बाकी ये सीन है। आज काम भी कोई नहीं है बारिश की वजह से, बारबेक्यू चार पड़ा हुआ है। और एक ही बड़ा मसला है यहाँ पे, ये मसला कि यहाँ जब बारिश होती है ना, तो वो कहते हैं ना कि वो डड्डू फ्रॉग पता नहीं बाहर आते हैं अंदर जाते हैं। यहाँ के जो लोग हैं अंदर चले जाते हैं, ठीक है, बाहर ही नहीं आते। तो मैंने भी सारा दिन से कुछ भी नहीं किया, बस नीचे थक गया। सुबह के टाइम लाइक 12 बजे ब्रेकफास्ट किया तो करके ऊपर आ गया। तो उस टाइम बारिश बहुत ज़्यादा थी हो रही। अभी बारिश का कम है, आई थिंक अभी बारिश है ही कोई नहीं। हाँ, बारिश अभी कोई नहीं है। तो अभी जाऊँगा तो नीचे जाके देखते हैं क्या नेक्स्ट स्टेप है, ओके। पर आज का दिन सारा बोरिंग सारा गुजरा है। बारिश की वजह से सारा दिन अंदर ही रहे हैं, बाहर नहीं तो निकले।
लेट्स सी नेक्स्ट टाइम क्या होता है। बाहर जाते हैं, आपको दिखाते हैं। आई थिंक शेफ कुछ चीज़ बना रहा है। तो पहले आई थिंक उससे मेरी बात ही हुई, मैं कहा था आज बारिश हो रही है तो कुछ बेस्ट सारा कुछ होना चाहिए यार, कुछ देख क्या बनाता है जाके चेक करते हैं, ठीक है। आई सी एंड आई शो यू, ओके, गिव मी सपोर्ट। वेलकम बैक। तो हम आ गए अपने हॉट किचन में। तो मैंने कहा था शेफ कुछ रेडी कर रहा है, तो शेफ ने बनाया है डिनर में आलू मटर बॉयल एग, वो खाएंगे बाद में। अभी फिलहाल शेफ ने बनाए पकोड़े, यू नो पकोड़े बनाए हैं शेफ ने। तो यहाँ पे हो रही हैं मिर्ची फ्राइज, यम्मी। नमाज पढ़ ली है, अभी वो गए हैं नमाज पढ़ने के लिए, तो उन्होंने हर चीज़ें डाल दी हुई थी अंदर। कैसे इसको ज़रा देख लेना। अभी आई थिंक ये पकी हैं, तो ये मैं निकाल रहा हूँ बाहर, ठीक है। तो देंगे इनको ज़रा 2 मिनट टाइम देंगे, तो इनमें से ऑयल ज़रा इनमें से ना तो निकल जाए, ठीक है। देन वी ईट, यम्मी यम्मी। मैंने कहा था शायद कुछ करेगा, क्यों बारिश तो हो रही, तो हमारी बात ही हुई, ठीक है, फ़ोन पे। तो अभी जस्ट थोड़ा ठंडा हो गए, कुछ खाते खा के कैसा, ठीक है। गिव मी अ स्मॉल टाइम। मुझे पकोड़े निकाल लिए हैं, हम खाएंगे पकोड़े। मुझे उम्मीद अच्छे बने होंगे, क्योंकि ये शेफ़ के अंदर खाने बड़े अच्छे होते हैं। बिस्मिल्लाह। Best. Okay. Thanks so much. Yeah, chili. Oh. Chili बहुत स्पाइसी है। ठंडे मौसम में गरम पकौड़े, वाह। वेलकम बैक। ये जोश बताऊं क्यों है? पकोड़े खाए हैं मैंने, अज़मी नहीं हो रहे। अज़मी नहीं हो रहे यार। इस बंदे ने पकोड़े खिलाया मुझे, देखो इस बंदे का, देखो टेढ़े देखो। पकोड़े खिलाए इसने यार हमें, पकोड़े और मिर्ची बेताजा खाइए। अभी किस खाने की जरूरत नहीं है हमें। बारिश हो रही थी ना, आज हमने बारिश एंजॉय की है। बारिश एंजॉय कर लेंगे, बारिश खत्म हो गई है, बारिश को नहीं है, पकौड़े नहीं खत्म हुए। और और अभी हमारा खाना पड़ा हुआ है, मगर मैं तो फुल, तो मैंने ना अभी पिया कोला, और कोला मुझे कर दिया गोला। हमारा खाना भी पड़ा हुआ है, हमें फिलहाल भूख नहीं है अभी, बट लेट्स सी। स्प्राइट पीते हैं थोड़ी, और मैंने पी ली कोला, मैंने पी कोला 0 शुगर, मगर उससे मेरा ना मुझे उलझन हो रही है अभी। आई थिंक नाउ आई प्ले सम बैडमिंटन। मैंने खेलना है ये बैडमिंटन, और मेरे साथ कोई भी नहीं खेल रहा। शेफ़ है बिज़ी, वो उसके पास ऑर्डर आए हुए हैं, पिज़्ज़ा लगा रहा है वो, और मेरा दिल कर रहा है ये खेलने को। और मेरे साथ यू नो आई प्ले वेरी वेल। I can challenge everyone who play with me this. I will beat. ये बहुत तो दुबई में ना कॉर्निश के पास होके, तो ये मैं एवरी डे नाइट आई प्ले दिस वन, यू नो। मुझे बड़ा पसंद है ये, मुझे ये पसंद है, और मुझे पसंद है क्रिकेट, यू नो, क्रिकेट ओवर, यू नो, वी पाकिस्तानी लव, ओके। एंड सेकंड मुझे पसंद है टेनिस बॉल, मैं बहुत से खेलता हूँ। फुटबॉल मुझे खेलने आता, सही बात है। तो अभी शेफ़ का अभी कर रहा हूँ वेट, उसका ऑर्डर पूरा हो, वो आए और हम खेल लें थोड़ी देर के लिए, और हमें मज़ा। आज सारा दिन बस ये किया, अभी इस टाइम काम कोई भी नहीं है, ना बंदा है ना बंदे की ज़रूरत है। आई विल शो यू, देखें कोई बंदा नहीं है, खाली, सब कुछ खाली है। बता नहीं, यहाँ जब हो ना बारिश तो होता है। मैं देखिए एंट्रेंस माशाल्लाह प्यारी भी हो गई है, कि रोशनी यहाँ पे होगी, ठीक है। एंट्रेंस में वो ना पहले तो एंट्रेंस का बेड़ा गर्क हुआ था। मैं भी थोड़ी देर करूँगा वेट, फिर तो कर देंगे व्लॉग का एंड। देन आई गो बैक टू माय रूम।
आज का दिन भाई इतना ही था। वेट कर शेफ, अगर शेफ अच्छे से खेलते हैं आपको दिखाते हैं। बस हवा चाह रही, यू नो, हवा अगर तेज़ हो ना तो ये खेलने का मज़ा नहीं आता। क्यों? अगर हवा हो कम तो खेलने का आता है मज़ा। मेरे पास ये भी है, यू कैन सी एप्पल आल्सो वेरी गुड। पर खेलने वाला नहीं यहाँ पे यार, अभी ये चीज़ें आती नहीं है। मुझे स्नोकर बहुत पसंद है, मैं स्नोकर भी खेलता हूँ, मगर जब से यहाँ पे आया नहीं खेला। दुबई में मैं खेलता था, आई थिंक 10 days 1 time, 1 week 1 time मैं जाके तक खेलता। यहाँ पे कोई भी ऐसा नहीं है जाके खेला जाए। चलते हैं होटल में थोड़ा सा काम था, बाकी वो कर रहे हैं हम पेंट से। आज लास्ट है पेंट का भी काम सारा, देन क्लीनिंग। आई थिंक दे ऑलरेडी डन नाउ, या दे डन ऑलरेडी नाउ एवरीथिंग। होटल भी माशाल्लाह अच्छा हो गया, प्यारा हो गया। तो करते हैं वेट, अगर शेफ़ का ऑर्डर होता डन तो फिर खेलते हैं, अदरवाइज नहीं खेलेंगे।